I want to assure all our customers that the supply of petroleum products, especially petrol, diesel and LPG, is absolutely normal. All our supply locations, including import terminals, refineries, depots and LPG bottling plants, are functioning normally. Indian Oil employees, along with its channel partners, dealers, distributors, delivery boys, pump attendants, transporters, are working round the clock to ensure that the supply of petroleum products is maintained round the clock throughout the country. As far as LPG is concerned, kindly rest assured that everything is absolutely under control. We have enough stocks in the country and our supply lines are functioning efficiently. There is absolutely no need to panic, and kindly refrain from doing panic booking. We have introduced a system of booking refill only at a gap of 15 days from the last refill. So kindly abide by that. All our touch points, especially our dealers and distributors, have provided necessary guidance to all our delivery boys and pump attendants to follow the necessary guidelines with respect to maintaining the social distance. So kindly help them in serving you better. Follow the guidelines issued by the government from time to time and remain safe. Prayers for peace and prosperity in the nation resounded high in the Pir Panjal range of the Rajouri district few days ago as devotees gathered at the shrine of Saint Fateh Muhammad Sahib to pay their obeisance to the saint. Said to be the greatest saint of his time, he is known to have spread the message of love and brotherhood throughout his life. Today, as the country is suffering with deadly coronavirus, the devotees offered special prayers at the saint's tomb for the well-being of humanity. इस वक्त पूरी दुनिया जो कोरोना वायरस की शिकार बनी हुई है, उससे निजात के लिए कि अल्लाह ताला हमारे इस मुल्क को और हमारे जम्मू कश्मीर में और पूरी दुनिया के लोगों को इस मौजी बीमारी से महफूज रखे, और इसके लिए खसूसी आज दुआ भी की गई है। आजकल खानकाओं में, मस्जिदों में, मदारिस में और मुकद्दस मकामात पर दुआएं की जा रही हैं कि अल्लाह ताला इस मौजी बीमारी से लोगों को महफूज रखे। सूफी सेंट्स हैव ऑलवेज टॉट अस द लेसन ऑफ ह्यूमैनिटी, एंड टुडे व्हेन द होल वर्ल्ड इज बैटलिंग अगेंस्ट कोविड-19, it is the need of our that everyone stand beside each other irrespective of their caste and community. यहाँ आए थे घूमने फिरने के लिए, तो ये हो गया कि कर्फ्यू लग गया, तो हम लोग अभी बहुत खुश हैं। यहाँ इंडिया की गवर्नमेंट ने और मलेशिया की गवर्नमेंट ने, यहाँ की पुलिस ने, होटल वालों ने, एनजीओ ने, और जिस जिसने हम लोगों को खाना दिया, सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
In 1857, a temple of Lord Krishna, Mohan Mandir, was built in the Patti village located in the Senthal Nagar Panchayat of Uttar Pradesh, Bareilly district. Its foundation was laid by Mir Muhammad Zafar, the younger son of then Nawab of Senthal, Ghalib Ali. Carrying a huge historical significance, today this temple has completely demolished with only small structure left on the place. So, in order to bring its previous glory back and get it reconstructed, a Muslim man, Urfi Raza Zaidi, who belongs to the same village, is making all his efforts for its revival, presenting a big example of communal harmony. मोहन मंदिर जो है वो सिंबल है 1857 के स्वतंत्रता संग्राम का. इसकी कहानी ये है कि जब 1857 का गदर हुआ और उसमें नवाब गालिब अली साहब को मैसेज मिला खान बहादुर खान का, जो कि रोहिलखंड के पूरे के नवाब थे, उन्होंने कहा कि हमारी सपोर्ट में अगेंस्ट द ब्रिटिश आप लोग आएँ. तो उसमें नवाब गालिब अली साहब ने 40 गांवों की एक फ़ौज, जिसके सिपे सालार मोहन यादव खेमकरण यादव थे, उनकी सदारत में भेजी और अंग्रेज़ों से लड़ाई हुई. लड़ाई होने के बाद जब खात्मा हो गया इसका, इसको कुचल दिया अंग्रेज़ों ने इस क्रांति को, तो उसके बाद सेथल के सूली वाले बाग के अंदर खेमकरण यादव भोले बेलदार को फांसी दी गई और उसी के साथ साथ नवाब गालिब अली साहब की प्रॉपर्टी जब्त की गई और नवाब गालिब अली साहब को उनके घर में नज़रबंद कर दिया गया, जो आखिर तक रहे. और उन्होंने अपने बेटे के साथ, जो कि जिनका नाम मोहम्मद जफर साहब था, उनके साथ मिल के खेमकरण यादव और भोले बेलदार की याद में इस मंदिर का निर्माण कराया. ये अपने टाइम गुजरने के साथ साथ ये मंदिर जो था वो गिर गया, तो इसकी हमने और लोगों की सपोर्ट से मिलके इस मंदिर को बनाने की सोची. क्योंकि आजकल की सोसाइटी में अगर इस तरीके के काम होते रहें तो हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए एक बहुत अच्छा मैसेज जाएगा. Zaidi's effort have finally paid off and the government has assigned 10 lakh rupees for the reconstruction of the temple. It would now be developed both a religious site as well as a tourist place. Villagers believe that once this temple is constructed, it will be a symbol of Hindu-Muslim unity. ये बहुत बढ़िया कार्य है और एक हिंदू मुस्लिम के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल बनकर ये मंदिर उभरेगा. ये बरेली जिला में ही नहीं, पूरे भारत में और विश्व में ये जो है जाएगा कि एक मुसलमान व्यक्ति ने एक मंदिर के लिए इतना बड़ा सहयोग योगदान दिया और ये मिसाल बन जाएगी जैदी साहब की. It's people like Ufri Raza Zaidi and their initiatives that are playing a great role in strengthening the secular fabric of our country. एक तरफ जहां कम आबादी वाले विकसित देशों में प्रतिदिन कई हजार नए केसेस और सैकड़ों की संख्या में डेथ रिपोर्ट हो रही हैं, वहीं हिंदुस्तान में अब तक टोटल 1071 कंफर्म केसेस आए हैं और 29 नई डेथ रिपोर्ट हुई हैं टोटल. पिछले 24 घंटे में 92 नए कंफर्म केसेस और 4 नई डेथ रिपोर्ट हुई हैं. मैं आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा कि अगर एक एनालिसिस जो हमने किया है कि 100 केसेस से 1000 केसेस की जो टाइम पीरियड जो हमारे देश में करीब 12 दिन लगे हैं, जिस तरह से हमारे केसेस की ग्रोथ हुई है, तो दूसरे देशों में करीब 3500, 5000, 6000 और एज हाई है 8000 तक के करीब केसेस आए हैं. ये देश विकसित देश हैं, इनकी पॉपुलेशन इंडिया से कम है और हम प्रगतिशील देश हैं और हमारी जनसंख्या कई गुना ज़्यादा है. इसका एक ही कारण मैं आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा, वो है कि पब्लिक का सहयोग और हमारा कलेक्टिव प्रीएम्प्टिव एक्शन, हमारे एफर्ट्स इन टर्म्स ऑफ फोकसिंग ऑन सोशल डिस्टेंसिंग एंड ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ लॉकडाउन. आज सभी इस देश के सामाजिक संस्थाएं, संगठन और आध्यात्मिक गुरुओं के साथ संवाद करते हुए कहा कि सभी को इस वैश्विक त्रासदी से लड़ने के लिए सहायता करनी चाहिए और इसमें सामाजिक जागरूकता बढ़ाने में, अपने
संस्था और संगठन के साधनों का इस्तेमाल इस कोरोना की जंग में करने में अपने संस्थान के जितने भी मेडिकल सेवाएं जो भी उनका इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उसको कंट्रीब्यूट करें और साथ में ही गरीबों के लिए भोजन और आवास उपलब्ध कराने में सबको आगे आना चाहिए। और उन्होंने एक अंतिम बात बड़ी बात कही कि समाज में जो अंधविश्वास उपचार को लेकर के और अविश्वास फैला हुआ है उसको मिटाने में भी सामाजिक धार्मिक आध्यात्मिक संस्थाओं और एक जिनकी राष्ट्रव्यापी जिनकी पहुंच है उनको आगे आना चाहिए। इसमें पतंजलि ने पहल करते हुए 25 करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता पतंजलि योगपीठ की ओर से प्रधानमंत्री राहत कोष में सहयोग के रूप में कंट्रीब्यूट करने के लिए हमने हाथ आगे बढ़ाया है। हमें लोगों ने फोन करके पूछा कि साहब मरकज से 200 लोग गए हैं और 200 लोगों में बहुत से लोग कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। कुछ प्रिंट मीडिया में भी ऐसा चल रहा है कि 6 लोग 7 लोग पॉजिटिव पाए गए हैं, कुछ लोगों ने 17 तक कहा। फैक्ट ये है कि हमारे पास यहाँ पर जो लोग थे कल हमने एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर उन्होंने कहा जो आपके बीमार लोग हैं आप उनको हॉस्पिटल भेज दें, हमें उनकी लिस्ट दे दें। तो हमने एडमिनिस्ट्रेशन को उन लोगों की लिस्ट दी थी, किसी को कोई प्रॉब्लम है, किसी को खांसी था या किसी को बुखार था या किसी के पेट में दर्द था, इस तरह के जो हमने पूरी एडमिनिस्ट्रेशन को एक लिस्ट दी थी। तो उसमें उन्होंने कुछ लोगों को सेलेक्ट किया जो 60 के ऊपर भी थे, मैक्सिमम उन्होंने उन लोगों को सेलेक्ट किया जो 60 के लोगों थे और उनको सबको वो हॉस्पिटल में ले आके उन्होंने एडमिट किया। अभी तक की हॉस्पिटल से हमें किसी भी पेशेंट की कन्फर्म रिपोर्ट नहीं है। मील किचन है उनके थ्रू हम लोगों ने
22 नई साइट्स पे डिस्ट्रीब्यूशन फूड का शुरू किया है लगभग 30,000 लोगों को, और इसी में एक साइट है जैन कैंप की मसूदपुर की, जहाँ ये फूड डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है। और इसमें हम लोगों की प्राथमिकता है कि जो नीडी लोग हैं, जो सर्वाइव नहीं कर सकते हैं अगले कुछ दिन लॉकडाउन के समय में, उन्हें फूड मिले, साथ में सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रखा जाए। तो करीब 50,000 to 60,000 लोगों को फूड डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं अलग अलग लोकेशंस पे, और जैसे जैसे रिक्वायरमेंट आ रही है उस हिसाब से हम लोग अपनी लोकेशंस बढ़ा रहे हैं। जाने का पूरा